नमस्कार दोस्तों, मैं रोहिणी उदकासिया। ये शेर में चेतना को नज़र करना चाहूँगा कि अपनों से नहीं जाना, खुद से रूठ कर आया हूँ। अपनों से नहीं जाना, खुद से रूठ कर आया हूँ। जमीन पर तारों की कमी है, मैं आसमान से टूट कर आया हूँ। जमीन पर तारों की कमी है, मैं आसमान से टूट कर आया हूँ। और दिल को तेरे आराम आने लगा है, दिल को तेरे आराम आने लगा है। जिक्र भी मेरा सरेआम आने लगा है, दिल को तेरे आराम आने लगा है। जिक्र भी मेरा सरेआम आने लगा है। थोड़ा हमसे भी पूछो जाना कि हाल क्या है हमारा, थोड़ा हमसे भी पूछो जाना कि हाल क्या है हमारा। फलक से भी तेरे नाम का पैगाम आने लगा है, फलक से भी तेरे नाम का पैगाम आने लगा है। और इल्ज़ाम कुछ नहीं लगाया, सब बातें झूठी है। इल्ज़ाम कुछ नहीं लगाया, सब बातें झूठी है। तन्हाई में भी हमसे चेतना रूठी है। और गवाह उसे उसके मोहल्ले से चाहिए तो बुलाने दो, गवाह उसे उसके मोहल्ले से चाहिए तो बुलाने दो। हमने तो इश्क किया, वफाएं तो उसकी झूठी है। हमने तो इश्क किया, वफाएं तो उसकी झूठी है। और उसका जो आजकल हरियाणवी टोन चल रहा है, बहुत ही फेमस, उसका मैं रिप्लाई देना चाहूँगा कि मेरी तन्हाई का घना बेरा है, मेरी तन्हाई का घना बेरा है तो बात भी कर लेना, मेरी तन्हाई का घना बेरा है तो बात भी कर लेना। और भाई का फोन कद तक रखेगी, खुद का ले लेना। और भाई का फोन कद तक रखेगी, खुद का ले लेना। और मेरी बातों का बहुत गहरा कांटा काट रखा से तन्ने, मेरी बातों का बहुत गहरा कांटा काट रखा से तन्ने। इतना ही जाने मन्ने तो खुद का नंबर दे देना, इतना ही जाने मन्ने तो खुद का नंबर दे देना। और तेरे घर में पूछे तो बता दे कि रोहिन सांवला ही से, तेरे घर में पूछे तो बता दे कि रोहिन सांवला ही से। और ध्यान ते सुन छोरी, रोहिन तेरे गेल बावला ही से। और ध्यान ते सुन छोरी, रोहिन तेरे गेल बावला ही से। और मेरी मूंछियां और तेरे तिल का तगड़ा मेल है, मेरी मूंछियां और तेरे तिल का तगड़ा मेल है। पर तू किस वह मजीरी लाड़ ली, यो शेर भी आपकी माँ गए एक ही छेल है, यो शेर भी आपकी माँ गए एक ही छेल है। और एक छोटी सी गजल लिखी थी जो मैं 10th क्लास में था, तो उस टाइम की लव स्टोरी है कि इश्क की वसीहत तो तूने कब की उखाड़ दी, इश्क की वसीहत तो तूने कब की उखाड़ दी। एक तेरी दी हुई शर्ट थी, वो गिरेबान पकड़ तुम्हारी माँ ने फाड़ दी। और एक तरफा इश्क का कहर अब हमसे सहा नहीं जाता, एक तरफा इश्क का कहर अब हमसे सहा नहीं जाता। किसी और से हम बिस्तर होके तुमने मेरी जिंदगी उजाड़ दी, किसी और से हम बिस्तर होके तूने मेरी जिंदगी उजाड़ दी। और एक है कि जो लोग कहते हैं ना कि इश्क बहुत सच्चा होता है, और लड़कियां कहती है कि मैं तुमसे ही शादी करूंगी, जीते वक्त जब तक जीऊंगी तब तक तुम्हारे साथ रहूंगी, तो उनके लिए लिखी है कि तेरे माथे की बिंदी मुझे महताब सी लगती है, तेरे माथे की बिंदी मुझे महताब सी लगती है। सावन की सुबह भी तेरे बिन सियाह रात सी लगती है। और आज तेरा सजना सवरना देख मुझे डर सता रहा है, आज तेरा सजना सवरना देख मुझे डर सता रहा है। ये रात मुझे हिजर की सदाकत सी लगती है, ये रात मुझे हिजर की सदाकत सी लगती है। और तूने तो कहा था कि मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ रोहिन, तूने तो कहा था कि मैं सिर्फ तुम्हारी हूँ रोहिन। ये गली की भीड़ मुझे तुम्हारी बारात सी लगती है, ये गली की भीड़ मुझे तुम्हारी बारात सी लगती है। और आजकल बहुत ज़्यादा बलात्कार हो रहे हैं, लोग स्टेटस पे स्टेटस लगाते रहते हैं लेकिन इंसाफ किसी को नहीं मिलता। उसके ऊपर लिखा था कि वो तमाम रात लिपटी रही फटे लिबास में, वो तमाम रात लिपटी रही फटे लिबास में, सांसें न जाने चल रही थी किस आस में। और जला दिए रावण तुमने तो क्या हुआ, जला दिए रावण तुमने तो क्या हुआ। उसके लिए तो रावण जिंदा है हर एक सांस में, और उसके बदन को ढकने का किसी को ख्याल तक नहीं आया, उसके बदन को ढकने का किसी को ख्याल तक नहीं आया। स्टेटस लगाने वाले लाखों थे उसके पास में, स्टेटस लगाने वाले लाखों थे उसके पास में। और एक छोटी सी गजल है कि मेरे गुलदस्ते से किसी ने गुलाब चुराया है, मेरे गुलदस्ते से किसी ने गुलाब चुराया है। गुस्ताखी से आज फिर रकीब मेरे घर आया है। और सखी तेरे बिस्तर से मेरे गुलाबों की महक आ रही है, सखी तेरे बिस्तर से मेरे गुलाबों की महक आ रही है। लगता है वो चोर यहाँ भी आया है,
और तेरे इश्क के मांझे की डोर इतनी मजबूत कैसे, और तेरे इश्क के मांझे की डोर इतनी मजबूत कैसे। तूने तो हर रकीब को उसके रकीब से मिलाया है, और तेरे मुर्शिद से कहना कि मेरी बर्बादी का ताबीज बना दे, तेरे मुर्शिद से कहना कि मेरे बर्बादी का ताबीज बना दे। इस रकीब ने तो मेरी हर गजल को मुकम्मल बनाया है, इस रकीब ने तो मेरी हर गजल को मुकम्मल बनाया है। धन्यवाद दोस्तों।